पागल हाथी ने हमला कर दिया। लोग चीखे, कोई हमें बचा लो। जादू, एक छोटा सा टाइगर गांव का दोस्त था। वह डर गया पर उसे अपनी माँ की बात याद आई। जादू, डरने से कुछ नहीं होता, कोशिश करो। जादू ने हिम्मत की और हाथी के सामने खड़ा हो गया। हाथी ने उसे धक्का मारा पर जादू बार बार उठा। उसने अपनी तेज चीख से गांव के कुत्तों को बुलाया। कुत्तों ने मिलकर हाथी को भगा दिया। गांव वालों ने जादू को गले लगाया। तुमने कर दिखाया। माँ की बातें हमेशा रास्ता दिखाती हैं। सब्सक्राइब करें।